जैसे बोलता है पता है क्या चल अच्छा बारिश आ रहा है उतर जाएंगे और वो तो बोल के हट जाता बाहर। हाँ चल नीचे। हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जर्नी विद जयेश। सो गाइस, आज हम लोग आए खारघर अमेजिंग हिल्स पे जो खारघर में है। जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हो, बहुत अच्छे से वाटरफॉल चल रहे, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। बट हम वहाँ पे जा नहीं सकते, अलाउ नहीं है वहाँ पे जाना। बट हम जाने वाले हैं उस पहाड़ पे, आप देख सकते हो। जी हाँ गाइस, वहाँ पे भी कुछ छोटे छोटे वाटरफॉल्स है। हम ट्राई करेंगे आपको कितने अच्छे से दिखा पाए वो वाटरफॉल। ठीक है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइए। सो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, अभी हम लोग यहाँ पे पहुँच गए हैं। हमें जाना है यहाँ पे, ये थर्ड पॉइंट पे। आई होप आप देख सकते हो जी, ये थर्ड पॉइंट है, यहाँ पे हमें जाना है। ट्राई करेंगे वहाँ पे कितने अच्छे से आपको वाटरफॉल दिखा पाए। बाकी आगे जो भी फोर्थ पॉइंट है उसके आगे सारा जंगल है, तो यहाँ पे हम जा नहीं पाएंगे। ठीक है, तो चलो चलते हैं। यहाँ पे एक छोटा सा वाटरफॉल है, आप देख सकते हो। इधर एक बच्चे भी नहा रहे हैं। सो मेरे साथ एक मेरा दोस्त है यहाँ पे शाहिद, उसने आज नहाया नहीं है। सो शाहिद आ जाओ। ये आज नहाने लाने जा रहा हूँ, आज नहाने वाला है। हम दोनों नहीं नहाए, हम दोनों नहाने वाले हैं। चलो चलो फॉलो। बहुत एंजॉय कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे। आप पीछे देख सकते हो वाटरफॉल, और यहाँ पे ये मेरा फ्रेंड है शाहिद, और मैं इसे लेके जाने वाला हूँ उस शिखर तक। ये शाहिद तो यहाँ पे हर दूसरे दिन आते ही रहता है, मतलब ये इसका गाँव है, एक घर है, अड्डा। अच्छा, तो गाइस वहाँ पे छोटा सा वाटरफॉल था, हमने वहाँ पे काफ़ी एंजॉय कर लिया।
तो यहाँ से हम लोग अभी ट्रैकिंग स्टार्ट कर रहे हैं और उसके बाद शायद कहाँ जाना है बताओ थोड़ा। हमें जाना है उस टॉप तक और हम जाएंगे इस रास्ते से होते हुए। और यहाँ से कैसे जितना इजी दिख रहा है ये पहाड़ वैसा है नहीं, वो आपको ऊपर जाके ही पता चलेगा कि एक्चुअल में वहाँ पे क्या सीन है। आगे पीछे दोनों तरफ से खाई है और बीच में तुम दिखना। शाहिद ने बताया कि अभी हम लोग को ऊपर जाने के बाद ही पता चलेगा कि वहाँ पे एक्चुअल अभी क्या सीन चल रहा है, मतलब कितना ऊपर हम लोग जा पाएंगे वहाँ पे जाने के ही पता चलेगा। तो वीडियो कंटिन्यू करते हैं, चलो। सो गाइस अभी हम लोग पहुंच चुके हैं सेकेंड स्टेज पे।
थर्ड स्टेज है जो हम जाने वाले थे बट हम स्किप कर रहे हैं। उसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। आप देख सकते हो जो थर्ड स्टेज का रास्ता है वो थोड़ा सा स्लिपी हो गया है। सो अभी मुझे लग रहा है वो रास्ता रिस्की है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ राइट साइड के रास्ते पे वो जो है पूरा जंगल है। सो मुझे नहीं लग रहा है कि वहाँ पे अभी हमें इस टाइम पे थर्ड स्टेज पे जाना चाहिए। सेकंड स्टेज पे हम लोग पहुँच चुके हैं। तो जितना भी पॉसिबल हुआ मुझे यहाँ पे जो वाटरफॉल है उसके बारे में मैंने बताया। सो उम्मीद करता हूँ मैं आपको आज का व्लॉग पसंद आया होगा। व्लॉग पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। सो मैं आपको मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।